हेलो दोस्तों, मेरा नाम है महेंद्र पाटिल। मेरे पास है EMI का 43L43M5.AN का LED आया है। और इसमें दिक्कत ये बताई कस्टमर ने कि इसमें आवाज़ नहीं है, नो साउंड की आवाज़ प्रॉब्लम आया बिल्कुल। तो कस्टमर से मैंने पूछा कि भैया आपने इसमें ब्लूटूथ चलाया? उन्होंने कहा कि मैंने इसमें ब्लूटूथ लगाता हूँ, ब्लूटूथ पे कोई डिवाइस लगाता हूँ तो इसमें आवाज़ जो है वो आ जाती है, लेकिन इसमें इनबिल्ट जो स्पीकर है उसमें से आवाज़ नहीं आ रही है। इसमें YouTube चलाता है नेट पे तो भी आवाज़ नहीं आ रही, और ना ही HDMI से, या फिर इसमें जो भी हम इनपुट देते हैं उसमें से किसी भी से आवाज़ नहीं आ रही है। तो फिर मेरे पास लेके आने के बाद मैंने तो पहले इसके जो सप्लाई है 12 वोल्ट सप्लाई चेक की, तो इसमें सप्लाई तो आ रही थी। स्पीकर चेक किए जो हम लोग आमतौर पे करते हैं, जैसे प्राइमरी टेस्ट रहते हैं हमारे कोल्ड टेस्ट, तो इसमें मैंने स्पीकर चेक किए और स्पीकर दूसरे लगा के भी देखे ताकि कोई कन्फ्यूजन ना हो। तो दूसरा स्पीकर जो मेरे पास थे सेम कनेक्टर वाले लगा के जोड़ के देख लिया, फिर भी साउंड नहीं आ रही थी। तो फिर मैंने कि देखिए इसमें क्या किया है, मैं इसमें जो पॉइंट निकला है मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये देखिए यहाँ पे मैंने एक रजिस्टर था, ये देखिए मैंने इसको ओपन किया है। ये देखिए ये जो रजिस्टर है इसका नंबर तो यहाँ पे नहीं दिखता है, कोई कौन सा नंबर है। ये जो नंबर है ये नीचे वाले के हैं, इसके नंबर इसमें नहीं समझ में आ रहे कहाँ पे है। फिर कोई बात नहीं, ये पोजीशन देख लीजिए, यहाँ और कोई रजिस्टर है नहीं, एक ही है बड़े वाले कैपेसिटर जो 12 वोल्ट का सप्लाई के लिए लगा है, उसके बाजू में एक रजिस्टर लगा है। और इसके 14 नंबर पिन से ये निकला है, ये IC के 14 नंबर पिन से निकला है। ये IC है AD82088, ये नंबर की IC है, साउंड IC। इसके 14 नंबर पिन पे लगा हुआ एक रजिस्टर है, इसको मैंने ओपन कर दिया। ओपन करने के बाद जो है मेरी साउंड आ गई। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए टाटा प्ले टून्स प्लस की फन राइड पर होकर सवार आ गए हैं बच्चों के फेवरेट कार्टून्स और एनिमे नॉन स्टॉप डेस्टिनेशन पर, वो भी 6 भाषाओं में। तो चलिए टाटा प्ले टून्स प्लस पर पहले 10 दिनों के लिए बिल्कुल फ्री। मेरा अभी सेट ओके हो गया।